मुन्ना आज जंगल में साइकिल चला रहा था। वह इतना तेज साइकिल चला रहा था कि जाकर सामने वाले पेड़ से टकरा जाता है और वहीं पर गिरकर बेहोश हो जाता है। तभी एक छोटी हिरण मुन्ने को देखती है। वह मुन्ने को उठाती है और अपने पीठ पर बिठाकर जंगल से अपने घर ले जाती है। छोटी हिरण पहले मुन्ने को खाना खिलाती है, फिर दोनों एक साथ मजे से नहाते हैं। उसके बाद हिरण मुन्ने को अपने गोद में सुलाकर सो जाती है। अगली सुबह मुन्ना हिरण को बड़े ध्यान से देख रहा होता। फिर अचानक बदमाश मुन्ना चुपके से घर में जाता है और डब्बे से एक सामान निकाल लेता है। फिर निर्दयी होकर नन्ही हिरण को चिकन बना लेता है। जैसे ही वह हिरण को अच्छे से आग पर सेट करता है और खाना शुरू करता है, तभी उसकी माँ वहाँ आ जाती है। माँ हिरण के सिंह को उठाकर मुन्ने के सर पर सजा देती है। तभी आगे कुछ ऐसा हुआ उसे देखने से पहले जो लोग इंडियन आर्मी से सच्चा प्यार करते हैं वह लाइक और सब्सक्राइब करें और कमेंट में इंडियन आर्मी जरूर लिखें। मुन्ना अपनी दोस्त हिरण को याद करके फूट फूट कर रोने लगता।